और व्यूज भी एक नंबर का आ रहा है। इतना एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा। आप भी आओ कोई मनाली में, कोई ट्रेन में सफ़र करो, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा व्यूज़ है। काफ़ी मतलब बहुत ही अच्छा व्यूज़ है। ये देखो आपको बादल उतरते हुए भी दिखेंगे यहाँ पर। मतलब पैसा वसूल है यहाँ पे बिल्कुल। अगर करना चाहो तो फुल एंजॉय करना चाहिए लाइफ में, बहुत ज़्यादा एंजॉय।